हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल गैजेट्स बेनिफिट बाय तुषार। तो आज जो हमारा पीसी बिल्ड है वो है अंडर 35 के, जो आपको 1080p लेवल की गेमिंग बड़े आराम से करवा देगा और साथ ही में 1440p एंट्री लेवल की वीडियो एडिटिंग बहुत ही आसानी के साथ आपको करवा देगा। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे हमारे प्रोसेसर से। तो हम यहाँ पे CPU यूज़ कर रहे हैं इंटेल का कोर i5-10400F, जिसमें आती हैं 6 कोर और 12 थ्रेड। और इसके अंदर जो आपको स्टॉक कूलर मिल जाएगा, तो आपको अलग से कूलर ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बात करते हैं इसके थोड़े टेक्निकल स्पेक्स से। तो इसका जो बेस क्लॉक है वो है 2.9 गीगाहर्ट्ज़ का और इसका टर्बो क्लॉक जो है वो है 4.3 गीगाहर्ट्ज़ का। ये 14 नैनोमीटर प्रोसेसर है और आपकी 1080p लेवल की वीडियो एडिटिंग और 1080p अल्ट्रा लेवल की गेमिंग बहुत आराम से करवा देगा। 1440p एंट्री लेवल की वीडियो एडिटिंग भी करा देगा, बट आप इससे ये मत उम्मीद करना कि 1440p अल्ट्रा लेवल की भी वीडियो एडिटिंग ये करा देगा। नहीं, ये 1440p एंट्री लेवल और अल्ट्रा लेवल की वीडियो एडिटिंग आपको करवा देगा। तो बढ़ते हैं हमारे GPU की तरफ। ओके, तो GPU यहाँ पे हमारा गीगाबाइट का GeForce GTX 1650 OC वेरिएंट, जो कि है 4GB वेरिएंट 128 बिट GDDR6 का। तो ये एक 35 के PC बिल्ड है और इसमें हम एक GPU ले पा रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। इस बजट के PC में लोग APU यूज़ करते हैं बजाय CPU और GPU के। तो यहाँ पे मैं GPU और CPU दोनों यूज़ कर रहा हूँ ताकि एक थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ भी हो पाए। आप ग्राफिक्स लेवल जैसे कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग आप करते हो और वीडियो एडिटिंग के बाद अगर आप रेंडर करते हो तो रेंडरिंग में आपको ज़्यादा दिक्कत ना है, इसलिए मैंने GPU भी इंक्लूड करा है। और ये 1080p अल्ट्रा लेवल की गेमिंग आपकी बड़े आराम से करवा सकता है। GTX 1650 आज की डेट में भी बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है अंडर दिस प्राइस। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो मैंने यहाँ पर रैम यूज़ करी है XPG की अडाटा 8GB रैम 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है। और अगर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप अपना बजट जो है इंक्रीज़ कर सकते हो तो आप 16GB रैम ले लो, क्योंकि 16GB रैम में आपको सिस्टम की ओवरऑल परफॉर्मेंस थोड़ी बढ़ती हुई दिखेगी। 8GB रैम मैंने इसलिए ली क्योंकि हमें ये बजट जो PC जो बिल्ड करना है वो अंडर 35 के करना ही करना है, इसलिए मैंने रैम चूज़ करी। आप अगर बढ़ा सकते हो बजट तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ 16GB रैम। तो बढ़ता हूँ हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो मदरबोर्ड मैंने यहाँ पे यूज़ करा है ASUS का प्राइम H610 मदरबोर्ड। ये हमारा एक बजट लेवल का पीस है, इसलिए लाइक बहुत ही हाई फाई मदर कोई सेंस नहीं बनाता, इसलिए मैंने H610 मदरबोर्ड ले लिया ताकि ये अपने सारे स्पेक्स को बहुत आसानी से हैंडल कर पाए। तो 7000 रुपीज़ का ये मदरबोर्ड है, बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है और ASUS हमें कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करता, बहुत अच्छी एक गेमिंग कंपनी ही है। तो आप ये मदरबोर्ड से कोई शिकायत नहीं है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। तो स्टोरेज की यहाँ पे बात करें तो मैंने यहाँ पे यूज़ करी है Seagate की Barracuda 1TB की HDD। अगेन बजट हमारा बहुत टाइट है, 35 के में PC बिल्ड करना है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप 1000 रुपये और दे सकते हो तो आप 1TB की SSD ले लो, क्योंकि SSD 30 to 40% HDD से ज़्यादा फास्ट होती है। उनकी रीड एंड राइट स्पीड HDD से तेज़ होती है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप SSD लो। बट बजट के अंडर रहना था, इसलिए मैंने ये HDD चूज़ करी है। तो बढ़ते हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सो केस मैंने आप यूज़ करा क्रिप्टोनिक्स का ATX गेमिंग कैबिनेट। ये ओनली 2200 रुपीज़ का है और इसमें आपको 2 RGB फैंस प्री इंस्टॉल मिलेंगे। केस के लुक्स अच्छे हैं, मेरे को लुक्स में कोई शिकायत नहीं थी और इस बजट में आपको RGB फैंस प्री इंस्टॉल मिल रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। ऐसे इस बजट में मिलते नहीं है, बस या तो एक मिलता या एक भी नहीं मिलता, वो बहुत ही लाइक ओल्ड जनरेशन का केस हो जाएगा। बट 2000 रुपीज़ में दिस इज़ नॉट अ बैड डील और इसका डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है, ब्लैक कलर में है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ओके, सर पावर सप्लाई मैंने यूज़ करी यहाँ पे एंटी स्पोर्ट्स की V450L 450 वॉट की PSU नॉन मॉड्यूलर कंटिन्यूस पावर गेमिंग सप्लाई। ये ओनली 1800 रुपीज़ की है और इस PC को पावर देने के लिए 450 वॉट सफिशेंट है। 550 वॉट वो RTX सीरीज़ के लिए हो जाती है, RTX या RX 6000 सीरीज़ जो है। ये हमारा बजट PC है, GTX 1650 में यूज़ करा तो 450 वॉट इसके लिए मोर देन इनफ पावर सप्लाई है और ये ओनली 1800 रुपीज़ की है। आप चाहो तो आप कोर्सेर की ब्रोन सप्लाई ले सकते हो, बट वो 2500 है, उससे भी महंगी है, आई थिंक अराउंड 3000 की है। तो उससे सस्ती डील और बढ़िया डील है ये एंटी स्पोर्ट्स की पावर सप्लाई। और मेरे को नहीं लगता कि पावर सप्लाई में आपको इतना कुछ ज़्यादा पैसे खर्च करने चाहिए। ये भी एक डिसेंट सी और बढ़िया पावर सप्लाई है, आपको इसमें भी कोई शिकायत नहीं आएगी। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we
chase the leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melody. तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरा पीसी बिल्ड अच्छा लगा हो। आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उनको ये वीडियो शेयर करना जिनको एक पीसी बनवाना हो। मैं मिलता हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट पीसी बिल्ड में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।